जिंदगी में सिर्फ उसे ही लाया जाता है जिसके जाने से फर्क पड़ता है। फर्ज करो कि अगर तुम मुझे छोड़ के चली जाती और ये बात साबित हो जाती है कि मेरी पहली शादी हुई हुई थी वो भी क्रिश्चियन लड़की से जिसकी वजह से तुम मुझे छोड़ के गई हो, तो सब खत्म हो जाएगा। ये सियासत, डैड का नाम, फैमिली में अलग रसोई, और किसी गैर क्रिश्चियन लड़की की वजह से नहीं, उनकी अपनी भतीजी की वजह से। तेरी चाहत है उनका अपना खून। शेरोज, मैं ऐसा कभी नहीं करूंगी। तुझसे ना होंगे हम जुदा। मैं जानता था सारी कि फैमिली की लड़की ही फैमिली की प्रेस्टीज को संभाल सकती। सच्चा है लगता है झूठा ये जहां। मैंने लाखों के बोल गवाए। तुमने इस बात को पकड़ के ही रख लिया है। मेरा मतलब ये नहीं था, मेरी पोजीशन को समझने की कोशिश करो। ये मेरे लिए आसान नहीं है, मेरी भी जिंदगी बदली है। तुम्हारी जिंदगी बदली नहीं है बल्कि कलरफुल हो गई है। बदली तो मेरी है, इनफैक्ट यू हैव डिस्ट्रॉयड माय लाइफ। वाओ, आज मेरे डैड का सोयम है और तुम मेरी लाइफ को कलरफुल कह रही हो। आई डोंट नो इफ यू रिमेम्बर, लेकिन इस सबसे पहले तुम्हारी दूसरी शादी भी हुई और जिस तरह से पूरे सोशल मीडिया पे तुम्हारी शादी की तस्वीरें लगी हुई हैं, उससे ऐसा कुछ नहीं लग रहा कि तुम्हारी जिंदगी में कोई कैम या सनी भी है। ऐसा नहीं है कैम, प्रिटेंड करना इतना आसान तो नहीं होता। ये सब मेरे लिए भी आसान नहीं है। She's so young and beautiful. पास तो गए हो गए ना उसके। बिल्कुल गए हो गए, क्योंकि उसकी बॉडी लैंग्वेज में कहीं से भी तुम्हारे लिए हेजिटेशन नजर नहीं आ रही थी। यही पागल थी जो आज चली आई तुम्हारे लिए। गलत किया, नहीं आना चाहिए था। यहां ऑलरेडी बहुत प्रॉब्लम्स है। अच्छा, और मैं और सनी एक और प्रॉब्लम बन गया। किसी को एहसास नहीं है कि मैं किस मुसीबत से गुजर रहा हूं। डैड की डेथ, फिर बिजनेस को देखना है, फिर पॉलिटिक्स देखनी है, बस यहां तो जैसे हर बंदे को अपनी पड़ी हुई है। Do you still want me to compromise? करना पड़ेगा। मैं दो औरतों के हाथों नहीं पहुंच सकता। She is my need, but you. You're my love. Please, मुझे उस पॉइंट पे ना ला जहां मैं अपनी मोहब्बत भुला के अपनी जरूरत से समझौता कर लूं। I'm gonna go out there. और मैं सबको यही बताऊंगा कि तुम मेरी दोस्त हो और सनी तुम्हारा बेटा है। Please tell Sunny this.